রিং চলে মামা ତାକୁ କାଛ ହେଉଛି କିଛି ଗଲିବୁନି ମାଖିବୁନି ଟିକେ ମାଖିବ କା ନା। हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, वेलकम टू माय चैनल साई विजन लाइफस्टाइल। और मैं मधुमिता स्वागत करती हूँ आप सब लोग को आज के एक न्यू एंड फ्रेश ब्लॉग पे। तो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग सही होंगे, स्वस्थ होंगे एंड मस्त होंगे। मैं बिल्कुल ठीक हूँ एंड स्वस्थ हूँ। तो फ्रेंड्स, देखिए मेरी बेटी की हालत, इसका फेस से ही पता चल रहा है इसको बहुत तेज फीवर है। और वीडियो में तो पहले ही मैं दिखा चुकी हूँ कितना इसको खांसी भी है। उसका हालत देख सकते हैं, कुछ भी नहीं खाया है, मॉर्निंग से कुछ भी नहीं खा रहा है। तो उसके लिए ना जैसे ना अभी ये वायरल फीवर आई है, जैसे कि बारिश बहुत तेज हो रही है। इधर मैं आप लोग को दिखाई थी ना, बारिश बहुत तेज हो रही है, छोटी छोटी आइस की जो टुकड़ी वो भी गिर रही है। तो उस हालत में मौसम की इतना ज़्यादा चेंजेस हो गई ना, इसके लिए बच्चों की तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ रही है। और ये वायरल फीवर है जो कि घर घर में है, इधर बच्चों को हो रही है। तो इसके लिए मेडिसिन भी काम नहीं कर रही है। तो इसके लिए ना मैं एक छोटी सी जो है ना एक नुस्खा बता रहूँगी, जैसे कि हम जड़ी बूटी देते हैं बच्चों को ना, तो ऐसे ही कुछ मैं बनाऊंगी। तो देखिए मैं अभी जो लेके आई आपको दिखाऊंगी, मैं कौन सा पेड़ से क्या लेके आई, कौन सा प्लांट से। तो देखिए ये मैं सारा जो लीफ है ना वो मैं लेके आ गई हूँ। तो मैं इस लीफ से बनाऊंगी एक मेडिसिन जूस बनाऊंगी, और उससे मैं ना बेटी को पिलाऊंगी, जिससे कि बहुत जल्दी ये जो फीवर और खांसी और जो ठंड लगी है, जैसे कि बेटी को फीवर हो रही है ना, ये बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगी और बेटी को रिलैक्स फील होगी। तो देखिए मैं कैसे क्या कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखिए, तो आज मैं आप सब लोगों से ये शेयर करूँगी, एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, ये बहुत ही अच्छी हेल्पफुल एंड यूजफुल चीज़ है। ये देख सकते हैं आप, मैं हरसिंगर ट्री के पास आ गई। बहुत लोग इसको हरसिंगर बोलते हैं, कोई इसको पारिजात बोलते हैं, और हम लोग इसको उड़ीसा में गंगा सिवड़ी बोलते हैं। तो मैं इसका जो है लीप ये लूँगी। ये लीप तो बहुत ही अच्छी वर्क करती है, जैसे गॉड गिफ्टेड है, इससे आप लोग समझ सकते हैं। मैं लेफ्ट साइड में उसकी दी हूँ पिक, क्योंकि इस टाइम स्प्रिंग सीजन है, जो कि ट्री में से सारे लीप गिर चुकी है, इसके लिए मैं ऐसे दे रही हूँ। और देख सकते हैं ये जो ट्री के लीप है, ये ना बुखार में बहुत ज़्यादा काम आती है। अगर फीवर हो रही है तो इसको हम अगर देंगे, इसका जूस को निकाल के हनी के साथ, तो वो बहुत ही अच्छा काम आती है। एंड फीवर अगर हम ऐसे 3-4 बार सुबह शाम देंगे तो 100% फीवर कम हो जाएगी। और ये देखिए, इसको हम अड़ूसा प्लांट या बासा बोल सकते हैं, और उड़ीसा में इसको बासंग पत्र ही बोलते हैं। और इसको हम साइड में पिक भी लगाई हूँ, देखिए ऐसे फ्लावर होती है इसमें। और ये स्प्रिंग सीजन है, तो इसके लिए सारे ट्री से ऐसे थोड़ी थोड़ी लीफ गिर जाती है, तो सब लोग को पता है। लेकिन ये ट्री ना उड़ीसा में सिर्फ नहीं, पूरे इंडिया में हम कहीं भी पा सकते हैं। इसके लिए ये ट्री बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। और ये हमारे खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। खांसी एंड कफ जो होती है ना, इसको इस ट्री का लीफ का जो जूस एंड हनी मिला के देने से एकदम भी 3-4 बार में कम हो जाएगी। बहुत ही अच्छी ये भी हेल्पफुल वाला लीफ है। फिर आती है ये देखिए तुलसी की लीफ, जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ये सबको पता है, क्योंकि तुलसी की हम पूजा भी करते हैं। और तुलसी बहुत ही अच्छे मतलब चीज़ है, जो कि बहुत ही अच्छे प्लांट है। देखिए मैं इसका प्लांट के पिक भी आप लोग से शेयर की हूँ। और ये तुलसी की प्लांट ये ब्लैक तुलसी है, जो कि बहुत ही अच्छी है। और इससे ना हमें जुकाम के लिए बहुत ही अच्छा काम करती है। जब नॉर्मल जुकाम होती है तो तुलसी की लीफ एंड हनी अगर हम बच्चों को खिलाते हैं इसका जूस बना के, तो वो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। और इससे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद की चीज़ बनाते हैं तुलसी में, जैसे कि टी में डालते हैं, फेस पैक की बनाते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए मैं लगभग सबको लेके आ गई हूँ ये। और ये मैं इसको बनाऊँगी अभी। देखिए मैं किस तरह से बना रही हूँ। पहले मैं ये लीफ को सारा ले लूँगी। और देखिए मैं 5 ली हूँ ये लीफ, जो गंगा सिवड़ी की लीफ है, ये 5 लूँगी। और फिर जो है तुलसी की लीफ उसको भी ले लूँगी। और साइड में जो है बासंग पत्र, जो हम बासा ट्री या अड़ूसा ट्री बोलते हैं, उसका जो लीफ लूँगी ना, इसका लीफ में से मैं सारे जो लीफ है निकाल लूँगी। और 20 पार्ट में जो है ना मेन पार्ट जो है डंठल टाइप की है ना, उसको मैं लूँगी। क्योंकि डंठल टाइप की जो है ना, उसमें है इसका मेडिकल जो गुण, औषधीय गुण होती है ना, उसमें है। तो देखिए मैं इसको ऐसे अच्छे से लीफ को ले रही हूँ 2 साइड से, और 20 का पार्ट को ले रही हूँ फ्रेंड्स। और इसको मैं अच्छे से ऐसे मिक्स करके अच्छे से धो लूँगी
वॉश करने के बाद इसको मैं सिलबट्टे में पीस लूँगी। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही फ़ायदा देती है बॉडी के लिए और कुछ भी इसमें साइड इफ़ेक्ट नहीं है जो हमें मेडिसिन से मिलती है। और मेरी बेटी को फीवर है, सर दर्द है और जुकाम है, खांसी सब कुछ है, इसके लिए मैं सब मिक्स करके दे रही हूँ। अगर आपको एक एक चीज़ प्रॉब्लम है तो आप एक एक लीफ को भी दे सकते हैं जो कि आपके घर के पास अवेलेबल है उसको। तो फ्रेंड्स देखिए मैं इसमें जूस निकाल ली हूँ। अगर फ्रेंड्स आप लोग का बच्चों को भी ऐसे फीवर है या जुकाम है तो आप लोग प्लीज़ ट्राई कीजिए एक बार। मैं 100% शेयर करती हूँ, एकदम एक बार में तो ठीक नहीं होती है। हाँ, आपको 3-4 बार यूज़ करना पड़ेगा सुबह शाम ऐसे। तो देखिए फिर मैं इसको छान ली हूँ एक छाननी से, क्योंकि इसमें मैं इसको सिलबट्टे में पेस्ट करके लाई थी। उसमें कुछ जो लीफ की टुकड़ा रुक गई होगी ना, इसके लिए मैं इसको अच्छे से छान लूँगी। फिर देखिए ये हिसाब से मेरी ये 2 स्पून हुई है, छोटे चम्मच में 2 चम्मच हुई है। इसमें 2 चम्मच में मैं 1 चम्मच हनी मिलाऊंगी। और आप सब लोगों को तो ये 100% पता ही होगा हनी में कितना सारा फ़ायदेमंद होती है, हनी कितना अच्छा होती है बॉडी के लिए, फेस के लिए और पूरे बॉडी के लिए भी। और ये जुकाम के लिए बहुत ही अच्छा काम करती है हनी। तो हनी मिला लेंगे और देखिए ऐसे जब हो जाएगी ना उसको हम खिला देंगे बच्चों को। तो फ्रेंड्स सबसे बड़ी बात है ये ना बहुत ही ज़्यादा कड़वा होती है, बच्चे आसानी से नहीं खाते हैं। मैं तो बेटी को मनी के लालच दी कि मैं तुझे पैसा दूंगी तू खा ले, ऐसे बोल के मैं उसको खिला रही हूँ। तो फ्रेंड्स आप लोग भी ऐसे कुछ भी कर बोल के इसको खिलाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो आज आप सब लोग को थोड़ी सी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा एंड कमेंट में बोलिएगा वीडियो कैसे लग रही है। और जो भी न्यू है वीडियो में तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन क्लिक कर दीजिएगा, फिर मेरा वीडियो आप सब लोग देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो इधर ही एंड करेंगे, फिर मिलेंगे और एक न्यू एंड फ्रेश ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग ऑल, बाय बाय ऑल, टेक केयर।